अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आतिफ और आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल स्मार्ट फार्मिंग। स्मार्ट फार्मिंग में आज एक नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूं। आज जिस टॉपिक पर हम वीडियो बना रहे हैं वो टॉपिक है बकरियों की रूटीन, खुराक की रूटीन पे। तो काफ़ी ज़्यादा दोस्तों ने मुझसे पूछा था कि आतिफ भाई अब आपके जानवरों की क्या रूटीन चल रही है। जो हमारे साथ जुड़े रहते हैं वो दोस्तों इस चीज़ को मतलब नोट कर लेते हैं हमसे पूछकर। जो दोस्त हमारे साथ राब्ते में नहीं होते वो नोट नहीं कर पा रहे होते। तो इसमें मैं आप ये नवंबर का महीना चल रहा है, सर्दी की आमद है, मतलब सर्दी काफ़ी हद तक आ चुकी है। तो दोस्त पूछ रहे थे कि आपकी खुराक की रूटीन क्या है। कुछ दोस्त आए, फार्म का विज़िट किया, उन्होंने जानवर देखे, तो उन्होंने ख़ास करके हमसे ये सवाल किए कि सर्दी है, सर्दियों में तो जानवरों में बीमारियों का अटैक भी काफ़ी ज़्यादा होता है, तो लेकिन आपके जानवर सेहतमंद भी हैं। यहाँ तक कि गर्मियों की निस्बत अब आप नोट कर सकते हैं मेरे जानवर सेहतमंद हैं, शाइनिंग भी है। क्या तरीक़ाकार है, क्या आपकी खुराक की रूटीन है? तो मैंने सोचा सब दोस्तों के साथ शेयर करें कि क्या हमारी रूटीन है। ना तो हम इन्हें कोई इतनी महंगी फीड दे रहे हैं, ना कोई ऐसा मसला है। तो ये देखें बकरे कुर्बानी के, आप माशाल्लाह देखें पिछले साल की निस्बत इस साल काफ़ी ज़्यादा मतलब ठीक चल रहा है काम। फर्स्ट एक्सपीरियंस था पिछले साल, इस साल इंशाल्लाह ताला काफ़ी ज़्यादा बेहतरी है ये देखने में। तो ये कुर्बानी के बकरे भी हमारे पास हैं कुर्बानी पर फासिल करने के लिए। तो इस बार हमारा जो ना मतलब तरीक़ाकार है वो ठीक चल रहा है। तो रूटीन आप लोगों के साथ अब मैं शेयर करने जा रहा हूँ। तो काइंडली आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलें। सब्सक्राइब के बाद साथ जो बेल आइकन का बटन है तो उसे ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो मैं आप लोगों के साथ अब रूटीन शेयर करूं जानवरों की। क्या सुबह के वक्त हम जानवरों की चराई करवाते हैं, तकरीबन 10 बजे या 11 बजे इनको फार्म से निकालते हैं। एक चराई किस चीज़ की? डायरेक्ट कपास में। ये जो लोग शहरों में से कपास की फसल का शायद आइडिया ना, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये कपास की फसल है। ये तो फार्म में हमने थोड़ी बहुत रखी है, ये वो भी मैं आपको बाद में बताता हूँ इसे रखने का क्या मकसद है। सुबह तकरीबन 10 से 11 बजे के दरमियान बकरियाँ निकल जाती हैं। ठीक हमारे करीब या जगह खेत जहाँ पर ये जानवर जाते हैं, तकरीबन 10-15 मिनट में ये खेतों में पहुँच जाते हैं और सारा दिन कपास में चराई करवाते हैं। ना कि इन्हें दोपहर को कोई रेस्ट दी जाती है। शाम को 5 बजे इनको फार्म में ले आते हैं दोबारा। तो चराई के दरमियान हम इन्हें सिर्फ कपास में छोड़कर तो दोपहर को इन्हें 2 बार पानी पिलाते हैं। पानी ना कि किसी नदी में से, ना खालों में से, ना नहर से, हम खुद पानी के केन, ताज़ा पानी वहाँ पर मुहैया करते हैं अपने जानवरों को, वहाँ लेके जाते हैं। वहाँ हम इनके लिए पानी लेके जाते हैं केन, वो इन्हें पानी पिलाते हैं, साफ़ पानी। तो और तकरीबन शाम को 4 से 5 बजे के दरमियान, 5 बजे जानवर फार्म के अंदर आ जाते हैं। फार्म के अंदर आके जिन जानवरों को मतलब चाहे दाने वगैरह डालने होते हैं वो दाने डाले जाते हैं। मतलब बकरियों को या जिन ब्रीडर्स को दाना वगैरह डालना होता है, वंडा वगैरह, या बच्चों को वो डाला जाता है। दूध पिलाया जाता है जानवरों को, और बच्चों को दूध पिलाया जाता है जानवरों को। और आते ही इनके अंदर ये ना, ये देखें लांगी ये होती है जिसमें बेड़ी और देसी केकर का इस्तेमाल किया जाता है, और साथ ये थोड़ी बहुत कपास होती है। कॉल आ गई थी जिसकी वजह से वीडियो स्किप करनी पड़ी, तो दोबारा वीडियो के साथ जुड़ते हैं। शाम के वक्त मैं आपको बता रहा था इन्हें ये देसी किक्कर, ये देख सकते हैं ये देसी किक्कर है, टोटली पूरे बाड़े के अंदर पड़ी हुई है। ये शाम को हम मतलब इसकी लांगी उतार के ले आते हैं, ये जानवरों को डालते हैं। तो इसके फ़ायदे ये देखें आप सामने, यहाँ तक कि इसकी ना जो ऊपर वाला छिलक होती है वो टोटली इसका साक वो बकरियाँ तार लेती हैं, इन्हें बिल्कुल साफ़ कर देती हैं, वाइट कलर नीचे से निकाल देती है जिस तरह ये। तो ये आपने शाम के वक्त डालनी है, सुबह के वक्त जानवर को नहीं देनी, ताज़ी मतलब नहीं देनी। ये फार्म में जो पड़ी होगी वो सुबह के वक्त खा लें तो प्रॉब्लम नहीं होती, ताज़ी मतलब आपने काट के उसी वक्त डालनी नहीं है।
सुबह को अगर ये रात की पड़ी हुई है, देखें सुबह को बकरियाँ इतनी ज़्यादा खाती नहीं है, वैसे ही अभी आराम कर रही हैं, बैठी हुई हैं, तो चराई पर जाएंगी, फिर शाम को आकर इसे ज़रूर खाएंगे। तो ये जल्द के फ़ायदे ये होते हैं, बकरियाँ मतलब अंदर से ना फुल गर्म रहती हैं। सर्दियाँ आ रही हैं तो इनको अंदर से इसकी बहुत ज़्यादा गर्माइश और ताकत मिलेगी। सर्दी इन पे ज़्यादा है, सर्दियों में जो मतलब सर्दी है ज़्यादा असर नहीं करेगी। सर्दी बकरी पर तब असर करती है किसी भी जानवर पर जब उनका बॉडी स्कोर लो होगा। तो माशाल्लाह से आप देख सकते हैं जानवरों का बॉडी स्कोर बिल्कुल ठीक है। ऊपर से कपास भी काफ़ी ज़्यादा गर्म है, कपास खा रही है, इससे भी इनका बॉडी स्कोर ठीक चल रहा है। तो इनने सर्दी की इतनी ज़्यादा शिद्दत महसूस नहीं होती। और रात को कोशिश किया करें शेड या बाड़े के अंदर ये रखें। ये देखें हमने तरपाल वगैरह लगा लिए, सर्दियों के इंतज़ाम हमने सर्दियाँ आने से पहले ही मुकम्मल कर लिए थे। तो कोशिश किया करें रात को भी जानवर आपके अंदर होंगे तो ये मसला मसाइल इनके साथ ऐसा कुछ नहीं आएगा। गंदम डालें उन जानवरों को ये जो मतलब कमज़ोर हैं, गंदम डालें, वंडा जो भी आपने डालना वो डालें, लेकिन शाम के वक्त, सुबह के वक्त ना डालें। तो हमारे पास कपास से हम इसलिए लेके आते हैं, जब लेके आते हैं इससे पत्ता ही पत्ता काफ़ी ज़्यादा होता है, तो ये काफ़ी ज़्यादा लंबी, और जब ये रख देते हैं ना तकरीबन 1-2 दिन यहाँ पड़ी रहती हैं, यहाँ तक बकरियाँ इनकी ये टहनियाँ भी चबा जाती हैं। ये जो ग्रीन टहनियाँ, इसे ये भी बकरियों को ज़्यादा तक, ये जो इस वक्त जानवरों को खुराक मिल रही है ना, जो अब बकरियाँ खा रही, ये तकरीबन खुराक इनके लिए मेरे हिसाब से बेस्ट है, क्योंकि इसमें ये लकड़ी खा रही हैं। जितनी ज़्यादा मतलब जानवर लकड़ी चबाता है ना, वो सेहतमंद रहता है, पेट बड़ा रहता है, मोटा होता है, फड़बा होता है जानवर। ये जो दूसरी है मतलब थोड़े दिनों बाद दूसरी फसलें मतलब चारा स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि फ़िलहाल अभी लूसन या जंतर बरसीन का तो मौसम नहीं है। फिर ये मकई वगैरह, सरसों वगैरह ये डालेंगे तो ये वो सिर्फ़ और सिर्फ क्या होगा, बकरियों के पेट फुल करेंगी, ना कि उन्हें फ़ायदा देगी। ये जो खुराक इस वक्त खा रही हैं इसका फ़ायदा है। ये मतलब नवंबर चल रहा है, हाफ़ नवंबर गुज़र चुका है या गुज़रने वाला है हाफ़ नवंबर, तो नवंबर के तकरीबन और 5-7 दिन है, तो इन्हें ये मतलब ये खुराक मिलेगी कपास। ये तो दूसरा जो मतलब माल है ना, लांगी वगैरह, ये तो इन्हें फुल सर्दियाँ मिलती रहेंगी, हम फुल सर्दियाँ डाल दें। लेकिन ये जो दूसरा कपास वगैरह ये अब दी एंड है, ख़त्म होने वाली है, क्योंकि 25 नवंबर से पहले एक गंदम की काश्त मुकम्मल करनी होती है हर किसान ने। तो उसकी कोशिश होती है कपास की फसल काटी जाए और गंदम की काश्त शुरू हो जाए। तो हमारे जानवर तकरीबन पिछले 1.5 माह से ये खा रहे हैं कपास की फसल। उस वक्त ओवरऑल पाकिस्तान में कपास की फसल बहुत ही कम जानवर चरवाई वाले चरवा रहे थे। हमारे तो पास अपनी है, तो हमने अपने जानवरों को चरवाना शुरू कर दी थी बहुत ही टाइम से। मेरे हिसाब से मेरे जानवरों ने इस बार बहुत ही ज़्यादा कपास खाई है। 2 माह हो गए, ना चारे की फ़िक्र है ना किसी चीज़ की परवाह। सुबह को जाते हैं जानवर, शाम को इतना ज़्यादा पेट फुल करके आते हैं कि घर में भी इतना पेट नहीं फुल करते, और जानवर है भी सेहतमंद, कोई मसला मसाइल भी नहीं पेश आ रहा। तो ये जो लांगी है ये फुल सर्दियाँ में इन्हें मिलती रहेंगी, लेकिन ये कपास ख़त्म हो जाएगी। हाँ, हम इन्हें थोड़ी बहुत स्टॉक करेंगे कपास, मतलब इनकी ना ये जो मतलब छिटियाँ ना, इसे काट के इसकी मतलब इनको पूलों में छोटी छोटी बरियाँ बांध कर रख लेंगे। जब सर्दी की शिद्दत ज़्यादा होगी, मतलब यही दिसंबर में हम रोज़ाना एक मतलब इन्हें ना 1 पूला या 2 पूले यहाँ बड़ी खुरली में ला कर रख देंगे। फिर जानवर सारा दिन उसके साथ लगे रहते हैं, ये यहाँ तक कि पूरी की पूरी ना ये टहनियाँ पूरी खा जाते हैं, लास्ट में थोड़ी बहुत छोड़ते हैं। तो ये सर्दियों में ना दाने से भी ज़्यादा फ़ायदा देती हैं ये चीज़ें। लकड़ गर्म होती है, लकड़ की तसीर वैसे ही गर्म होती है, तो साथ में इन्हें ये दिया जाएगा ये जो है लांगी वगैरह, जिसमें शरीं का इस्तेमाल दिसंबर में हम ज़्यादा करवाते हैं, क्योंकि शरीं ज़्यादा गर्म होता है और वो दिसंबर में बेस्ट होता है। दिसंबर और जनवरी में जब धुंध पड़ेगी फिर इन्हें शरीं का इस्तेमाल करवाया जाएगा। साथ में इन्हें लांगी देसी किकर की करवाई जाएगी, बेरी इस्तेमाल करवाई जाएगी। फिर उसके बाद जब ये दोनों चीज़ें मतलब सख्त धुंध पड़ती है, ये चीज़ें ख़त्म भी हो जाती हैं, वैसे भी इनके पत्ते ख़त्म हो जाते हैं, तो फिर हम इन्हें
जामुन का इस्तेमाल करवाना शुरू कर देते हैं। जामुन खुश्क भी होती है वैसे तो, लेकिन जानवरों के लिए ठीक होती है। वो जो मौसम है तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा। जिस तरह मौसम चेंज होता रहा, इनकी खुराक की रूटीन तो कोशिश किया करूँगा कि हर माह आपको खुराक की रूटीन बताऊँ कि सर्दी आ जाएगी फिर इनको घी का किस तरह इस्तेमाल करना। तो सर्दियों में थोड़ी सी केयर ज़्यादा करनी पड़ती है जानवरों की, तो इंशाल्लाह ताला अब सर्दियों में आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा कि आप कौन कौन सी चीज़ें इस्तेमाल करनी है, किस तरह इस्तेमाल करनी है। ये हमारी खुराक की रूटीन थी। ये तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद भी आएगी और बातें अच्छी तरह समझ भी आ गई होंगी। कपास से खा रही हैं तो कपास के फ़ायदे तो पहले भी मैंने एक वीडियो में आपको जानवरों को बताए थे, लेकिन तरीक़ाकार था कोई जानवरों को खिलाने का, ये नहीं बस खिला दिया। इससे ज़्यादा मसले भी काफ़ी पेश आते हैं। तो वो पिछली वीडियो आप जाके चैनल पर देखें कि किस तरीके से इनके साथ कौन सा मसला पेश आता है, मतलब कपास खाने से। ये नहीं कि हर एक चीज़ के फ़ायदे हों, कुछ नुकसानात भी होते हैं, तो नुकसानात को भी मद्देनज़र रखा करें, उनसे बचने के तरीके ढूंढा करें खुद ही। इंसान वही चीज़ मतलब कुछ सीखता है। सबसे बेस्ट तरीका पता क्या है, इंसान खुद अपना मतलब अपने एक्सपीरियंस से कुछ खुद मतलब कुछ इस पर तजुर्बात करे, ना कि लोगों की बातों पर। ये खुद सोचा करेंगे यार अब जानवर ऐसा है कि इससे ये खुराक दे रहा हूँ, इससे ये खुराक गर्म है, इसके साथ क्या चीज़ इस्तेमाल कराऊँ जो इनको मतलब मेंटेन रखें इनकी सेहत, ना कि बस किसी से पूछ लिया उन चीज़ों पर। खुद भी कुछ करें तो वो चीज़ आपको ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी, आपको रिज़ल्ट भी अच्छे मिलेंगे। वो मेरी आप कपास की चराई वाली वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने बताया है कि मैं जानवरों को कपास खिलवा रहा हूँ। उसके साथ ये गर्मी में बकरियाँ बच्चे फेंक देती हैं या ऐसे बहुत सारा मसले हैं। ये मतलब बकरी क्रॉस होती है, ठहरती नहीं है, ये कपास के साथ मसले आते हैं। लेकिन मैंने उस वीडियो में बताया है कि किस तरह इनको मतलब सेट रखा जा सकता है। अब तो खैर कपास की फसल दी एंड हो जाएगी, तो मेरे हिसाब से जानवर भी थोड़े से नॉर्मल होना शुरू हो जाएंगे। जितने अब मतलब ये फरवा हो रहे हैं, फिर इनकी ग्रोथ थोड़ी सी कम हो जाएगी। फिर जिसी तरह हाफ़ दिसंबर में स्टार्ट हो जाती है, हाफ़ दिसंबर से पहले ही हमारे पास जवा है वो स्टार्ट हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। दिसंबर के शुरू में इनको जवा की फसल का स्टार्ट करवा देंगे, फिर लूसन और बरसीन भी तैयार हो जाएगा। तो फिर ये अपने मतलब ठीक आ जाएंगे। लूसन और बरसीन ठीक है, इस फीड से ये जो अब चलेगी मतलब 15-20 दिन जो चारा चलेगा ना, 15 के दिन तकरीबन ये चारा चलेगा हमारे पास। मकई मतलब जिसे गाचारा बोलते हैं और साथ में उसके सरसों वगैरह होती है। जानवर देखने में तो वो बहुत ग्रीन होता है, लेकिन जानवर इतने शौक़ से नहीं खाते जितने शौक़ से वो इस तरह की चीज़ें खाते हैं। तो फिर भी हम 1-2 घंटे चराई करवाएंगे बाहर। तकरीबन फसलें तो टोटली काश्त होगी, खेतों में तो मिलेगी नहीं, बस यही चरागाह जिसे बोलते हैं बकाए वगैरह, उनमें ये चराई करेंगे 1-2 घंटे। तो वहाँ से इन्हें क्या होता है, ड्राई मैटर ज़्यादा मिलती है खुराक से, तो वो चीज़ें ये खाएंगे। और खाने के बाद इंशाल्लाह ताला कोशिश हमारी यही होती है कि जानवर को हर मौसम में हम इन्हें मेंटेन रखें। तो सख्त सर्दी में हम इन्हें भूसे भी देंगे, वो हमारे पास स्टॉक पड़े हैं। तो आज तो बात सिर्फ़ और सिर्फ नवंबर की थी, तो नवंबर के बाद दिसंबर में भी खुराक की रूटीन आपके साथ शेयर करेंगे, जनवरी में भी, फरवरी में भी, मार्च, अप्रैल, और फिर पूरे साल की खुराक की रूटीन आपके साथ शेयर करूंगा। क्योंकि आप दोस्त जो भी फैमिली यूट्यूब दोस्त हैं ना, हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं, तो मैं अपने फैमिली मेम्बर के साथ ये शेयर करता रहूँगा। तो इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए आतिफ बिलाल को दीजिए इजाज़त। अल्लाह।